बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक कंसर्न मेडिकल हेल्थ। कंसर्न मेडिकल हेल्थ में हम आप लोग को एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। व्यूअर खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ और ये वीडियो बहुत ही अहम वीडियो है। वो लोग जिनकी खांसी ठीक नहीं हो रही और वो हर किस्म के सिरप इस्तेमाल करते हैं, हीमोपैथिक, एलोपैथिक, और एलोपैथिक में भी हर किस्म की जो सिरप वो यूज़ कर रहे हैं, लेकिन खांसी ठीक नहीं हो रहा। आज मैं ऐसे सिरप पर वीडियो लेके आया हूँ जो इस्तेमाल करने के बाद खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, जिसका नाम है सिरप प्रोस्पान। यह एक किस्म के सिरप हैं जो 120 ml में अवेलेबल हैं। ये एक आईवी लीफ है। ये हाइनून कंपनी तैयार करती हैं। फ्रेंड्स, इस सिरप को इस्तेमाल की जाती है, खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पुरानी खांसी और ठीक नहीं हो रहा और आप लोग हर किस्म के सिरप इस्तेमाल करते हो, इसके बावजूद वो ठीक नहीं हो रहा, तो आप लोग इस सिरप का इस्तेमाल करवाएं। इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर अंदर खांसी ठीक हो जाएगा। ये एक्सपेक्ट्रॉनिक कफ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो बलगमी खांसी है उसी के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। अस्थमेटिक कफ के लिए इस्तेमाल की जाती हैं और जो एलर्जिक की वजह से होते हैं उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, और खुश्क खांसी के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अल्कोहल फ्री है, शुगर फ्री है और नो कलरिंग, इसमें कलर भी नहीं है, लेकिन ये शुगर फ्री सिरप है। फ्रेंड्स, बड़ों के लिए 2 चाय का चम्मच दिन में 3 बार इस्तेमाल कराएं और छोटे बच्चों के लिए 1 चाय का चम्मच दिन में 3 बार इस्तेमाल कराएं। फ्रेंड्स, इसके और भी बहुत से सारे ब्रांड्स में आते हैं जिस पर मैंने एक अलग अलग वीडियोस बनाई हैं, लेकिन प्रोस्पान आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं। एक आईवी लीफ है, ये हर कंट्रीज़ में आप लोग को मिल जाएगा। पाकिस्तान में भी हर मेडिकल स्टोर, केमिस्ट, फार्मेसी से बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। दुबई में भी मिलता है, सऊदीया में मिल जाएगा, और अफगानिस्तान, इंडिया में हर जगह आप लोग को मिल जाएगा। आप लोग इसको ऑनलाइन भी अपने लिए ले सकते हैं। फ्रेंड, एक ज़बरदस्त किस्म के सिरप है और ज़्यादातर ये वो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं जो पहले बहुत सारे सिरप का इस्तेमाल की और उसे खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो इस सिरप के बाद में इस्तेमाल कराएं। फ्रेंड्स, आजकल लोग इसको यूज़ कर रहे हैं और इसके रिज़ल्ट में जो है एक बेहतरीन रिज़ल्ट देता है ये सिरप। ये एक आईवी लीफ है। फ्रेंड्स, इसी को ले और इसी को इस्तेमाल कराएं। नो साइड इफ़ेक्ट, इसकी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और कंट्राइंडिकेटेड भी नहीं है। आप लोग अपने हर मरीज़ को इस्तेमाल करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अपने लिए ले और इस्तेमाल कराएं। अगर किसी और चीज़ पर वीडियो चाहिए तो कमेंट ज़रूर करें, वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।